सीताकुंड मयूरभंजर शिमिलीपाल पाददेश एक अन्यतम दर्शनीय स्थान। सीताकुंड को जीवाकू हेले बारिपदा निकट ब्रिज पाखरे एक छक अच्छी जहाँकि ओस्तिया छक नाम नामित। से ओस्तिया छकरू आमको पश्चिम दिग को जीवाकू पड़िबो। सीताकुंड होउची शिमिलीपाल पाददेशर एक अन्यतम दर्शनीय स्थान, जहाँकि एठाकू बहु संख्यार बहु दूर दूरांतरू दर्शक माने एठाकू बुलवाकू आसी था। शीत दिन में बहु प्रबल मात्रा भिड़ होता है। यहाँ देखा यार दृश्य बहुत सुंदर और मनोरम देखा जाए। फाइनाली आज आम सीताकुंड वाटरफॉल रे पहुँची जाइछु। तो आपण मानक आज देखा जाऊँ ये हूँ आम भाई राधा भाई आ पछक अच्छी सुनिर्मल भाई आखर अच्छा लक्ष्मीधर भाई। ठीक अच्छे। तो आज आम देखु ये सीताकुंड दृश्य वाटरफॉल तो यार दृश्य देखा बहुत बहु संख्यार लोक शीत दिन में पिकनिक भाव में एठाकू आसी थांती एवं बहु दूर दूरांतरू एठाकू लोक आसी थांती यार दृश्य देखापी। आम कहबू जे सीताकुंड मयूरभंजर एक फेमस दर्शनीय स्थान बोली। ठीक अच्छे। तो एठू वाटरफॉल आकार पानी बही आसूची पहाड़ उपरू, तापर पानी सब बही जाउची। ठीक अच्छे। वीडियोटी शूट करने को बहुत कष्ट कहीं वर्षा आमको वर्षा रे भिजी भिजी ये वीडियोटी शूट करने को पड़ुची। आउ जाई हो ना कहीं पानी अधिक अच्छे। प्राकृतिक उपभोग आम उपभोग कर सारूँ। एवं आम घर को फेरवाई इच्छा प्रकाश करूँ। यांकर वीडियो को आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे। यहपरी आपन को नुआ नुआ वीडियो ये आमर दिन भाई आपन को देवाई सब प्रयास प्रयास करेंगे और आगू जारी रखिए। यांकर जी सब वीडियो को सब्सक्राइब एंड शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।